हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी भाई। आज मैं आपको बताने वाला हूं भाई तीन ऐसी कौन सी बेस्ट CO2 एयर गन्स हैं जो नो लाइसेंस गन है जो आपको परचेज करनी चाहिए। सबसे पहले नंबर पे आती है भाई क्रॉसमैन की ग्लॉक 17। भाई इसका देखो जरा फिनिशिंग देखो भाई, क्या कमाल लग रही है भाई। ये गन देख लो, बड़ी अमेजिंग लग रही है दोस्तों। और मैट के अंदर है भाई, ये मैट फिनिशिंग के अंदर भाई क्लास लगती है वाली CO2 एयर गन। भाई नेक्स्ट एयर गन की जो मैं बात करने वाला हूँ वो है भाई ये वाली एयरगन जो है डेन वेसन की 715। भाई देखो रिवॉल्वर स्टाइल एयरगन है भाई, अमेजिंग लग रही है। देख लो चारों तरफ से यूनिक है भाई, यूनिक गन है, मज़ा आ गया। थर्ड है भाई लास्ट बेरेटा, बेस्ट ऑफ बेस्ट भाई, एक नंबर गन है। ये देखो चारों तरफ से भाई क्या फिनिशिंग आ रही है, इसकी माउजर वाली फील आ रही है। आपको कौन सी अच्छी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं, और परचेज करने के लिए वेबसाइट